देखो, काफी दिनों बाद मालकिन ने अपनी बिल्ली की ट्रेनिंग लेने का सोचा। उसने 3 बोतलों के ढक्कनों में से एक ढक्कन के नीचे खाने का एक छोटा सा टुकड़ा रखा और फिर उन्हें बिल्ली के सामने आपस में बदल दिया। लेकिन यह क्या, बिल्ली ने बड़े आराम से सही ढक्कन पहचान लिया और खाने को निकालकर मजे से खा लिया। इसके बाद मालकिन ने एक बार फिर वही किया। उसने फिर से खाने का एक छोटा सा टुकड़ा लिया, उसे ढक्कनों के नीचे रखा और ढक्कनों को अच्छी तरह उलट पलट दिया। क्या बिल्ली इस बार भी खाने को ढूंढ पाएगी? मैं बताता हूँ। अगर मेरा यह प्यारा सा टॉम आपको क्यूट लग रहा है तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। देखो, फिर से बिल्ली ने बड़े आराम से खाने का टुकड़ा ढूंढ